আই লাভ মুহাম্মদ ইস্যুতে মুসলিমদের বিরুদ্ধে লাগাতার মামলা মোকদ্দমা ও মুসলিম বিরোধী অ্যাকশনে যোগী সরকার বরেলি ঘটনার পর আইএমসির সভাপতি মৌলানা তৌকের রাজার ঘনিষ্ঠদের উপর প্রশাসনের কঠোর পদক্ষেপ ক্রমাগত বাড়ছে প্রথমে তার ঘনিষ্ঠ ডাক্তার নাফিস খানের বেআইনি বাড়ির অংশ বুলডোজার দিয়ে ভেঙে দেওয়া হয় এরপর বিদ্যুৎ বিভাগ তৌকে রাজার ঘনিষ্ঠদের বিরুদ্ধে বিদ্যুৎ চুরির অভিযোগ তুলেছে এছাড়াও প্রশাসন আইএমসি এর যুব শাখার शाखा सात जन अभिजुक्त पंद्रह हजार टाक पुरस्कार घोषणा करे जो बरेली में उपद्रव पिछले पिछले हुआ देखते हुए कई गिरफ्तारियां की गई हैं और कई प्रमुख अभियुक्त भी गिरफ्तार किए गए हैं इसमें कुछ अभियुक्त ऐसे हैं जिनको लगातार गिरफ्तार करने का प्रयास किया गया ये अपने यहाँ से फरार हैं जो मौके पे नहीं मिले ना ही बयान देने आए ना ही माननीय न्यायालय में उन्होंने अपनी की बात कही है इसको देखते हुए नियमानुसार सारी प्रक्रिया पूरी करते हुए सात अभियुक्तों पर एस एस पी द्वारा कल पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये का पुरस्कार घोषित किया गया है और इसमें अग्रिम कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है कि गिरफ्तारी हेतु और आगे भी जो न्यायिक प्रक्रिया है उसका कार्य किया जा है